तो हेलो गाइज, वेलकम टू माय चैनल। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि कैसे आप व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन की साउंड प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हो। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो गाइज उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप पे जाना है। तो देखिए व्हाट्सएप पे जाने के बाद अब आपको यहाँ पे व्हाट्सएप पे लॉन्ग प्रेस करना है। तो जैसे आप व्हाट्सएप पे लॉन्ग प्रेस करोगे तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा ऐप इन्फो। तो गाइस आपको यहाँ पे ऐप इन्फो वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप ऐप इन्फो पे क्लिक करोगे तो अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा नोटिफिकेशंस। तो गाइस आपको यहाँ पे नोटिफिकेशंस पे क्लिक कर लेना है। तो देखिए नोटिफिकेशंस में जाने के बाद अब आपको यहाँ से चेक कर लेना है कि आपका ये नोटिफिकेशंस वाला ऑप्शन यहाँ पे बंद ना हो। तो गाइस अगर ये यहाँ पे बंद है तो आपको इसे यहाँ पे एनेबल कर देना है। तो एनेबल करने के बाद अब आपको नीचे यहाँ पे चेक कर लेना है कि आपके सारे नोटिफिकेशंस वाले ऑप्शन ऑन होने चाहिए। तो सारे ऑप्शंस को ऑन करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख रहा होगा चैट नोटिफिकेशंस। तो गाइस चैट नोटिफिकेशंस के नीचे ही आपको एक ऑप्शन दिखेगा मैसेज नोटिफिकेशंस। तो आपको यहाँ पे इस ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक साउंड का ऑप्शन दिखेगा। तो आपको यहाँ पे साउंड वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो क्लिक करने के बाद आपको यहाँ से चेक कर लेना है कि आपका यहाँ से नन सिलेक्ट ना हो। गाइस अगर आपका यहाँ पे नन सिलेक्ट है तो आपको यहाँ से किसी साउंड को सिलेक्ट कर लेना है। साउंड को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर लेना है। और गाइस अब आपको यहाँ पे ग्रुप नोटिफिकेशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे फिर से साउंड पे क्लिक करना है और आपको यहाँ से भी चेक कर लेना है कि आपका कोई साउंड यहाँ पे सिलेक्ट होना चाहिए। तो देखिए साउंड को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे फिर से ओके पे क्लिक करना है। तो गाइस ये सब करने के बाद अब आपको क्या करना है, आपको अपने फ़ोन में व्हाट्सएप को ओपन कर लेना है। तो देखिए व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे बिल्कुल ऊपर की तरफ राइट साइड पे 3 डॉट्स दिख रहे होंगे। तो गाइस आपको यहाँ पे 3 डॉट्स पे क्लिक कर लेना है। तो क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन दिखेगा। तो आपको यहाँ पे सेटिंग्स पे क्लिक कर लेना है। तो सेटिंग्स में जाने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखेगा नोटिफिकेशंस। तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशंस पे क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप नोटिफिकेशंस पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ से चेक कर लेना है कि आपके यहाँ पे सारे ऑप्शंस एनेबल होने चाहिए। गाइस अगर आपके यहाँ पे ऑप्शंस एनेबल नहीं है तो आपको यहाँ से सारे ऑप्शंस को एनेबल कर लेना है। तो देखिए एनेबल करने के बाद अब आपको यहाँ पे ऊपर की तरफ 3 डॉट्स दिख रहे होंगे। तो आपको यहाँ पे इन 3 डॉट्स पे क्लिक कर लेना है। तो क्लिक करने के बाद अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिख जाएगा रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स। तो आपको यहाँ पे रीसेट नोटिफिकेशन सेटिंग्स पे क्लिक करके अपने व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन सेटिंग्स को यहाँ से रीसेट कर लेना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे रीसेट पे क्लिक करोगे आपके व्हाट्सएप की नोटिफिकेशन सेटिंग्स यहाँ से रीसेट हो जाएंगी और आपकी प्रॉब्लम यहाँ से सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर देना, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। तो मिलते हैं अगली वीडियो में।